सैलाब के हवाले से बात करें तो तिरंडा मोहम्मद पनाह की बस्ती खादिम हुसैन शाह में दरियाए चनाब की तबाहकारियां जारी हैं। हर तरफ पानी है, लोगों के घर और फसलें बर्बाद हो चुकी हैं। मजीद क्या सूरत हाल है जानेंगे, अपने नुमाइंदे गुलाम अली हमारे साथ मौजूद हैं। अली बताएगा। बिल्कुल, इस वक्त मैं तिरंडा मोहम्मद पनाह के नवाही इलाके बस्ती सैयद खादिम हुसैन शाह में मौजूद हूँ, जहाँ पर दरियाए चनाब के सैलाब ने हर तरफ तबाही मचा रखी है। यहाँ की दर्जनों बस्तियां जो हैं वो पानी में महसूर हो चुकी हैं। सैकड़ों एकड़ फसलें जो है वो पानी में डूब चुकी हैं। लोग बेयार मददगार अपनी मदद आप यहाँ से नकल मकानी करने पर मजबूर हैं। मेरे साथ इलाका मकीन है, उनसे बात कर लेते हैं। इतना सारा इलाका सारा असी बुड़ गए। मौजा गफूराबाद अपनी मदद आप असा कोशिश करते निकल देते हो। कोई इंतजामिया साढ़े कने कहनी आया, कोई इमदाद कहनी मिली। कोशिश करें दे पैसे जरा सामान निकल दे कड्डी वेनू सी काफ़ी है। असी तकरीबन हज़ारें एकड़ नाल